छोटी कार और शरारती ट्रक। एक रंग बिरंगे शहर में चिंकी नाम की एक छोटी लाल कार रहती थी। वो बहुत प्यारी और मददगार थी। लेकिन उसी शहर में टॉमी नाम का एक बड़ा शरारती ट्रक भी रहता था। टॉमी हमेशा छोटी गाड़ियों को डराता और सड़क पर तेज आवाज करता। एक दिन शहर में बड़ी रेस होने वाली थी। सभी गाड़ियां बहुत उत्साहित थीं। चिंकी भी रेस में भाग लेना चाहती थी। टॉमी हंसकर बोला, तुम इतनी छोटी हो, तुम रेस कभी नहीं जीत सकती। चिंकी उदास हो गई, लेकिन उसके दोस्तों ने कहा, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। रेस शुरू हुई। टॉमी बहुत तेज भागा। वो दूसरों को धक्का देकर आगे निकलने लगा। चिंकी धीरे धीरे लेकिन संभल कर चल रही थी। अचानक रास्ते में बड़ा कीचड़ आ गया। टॉमी तेज स्पीड में फिसलकर गड्ढे में फंस गया। बचाओ, बचाओ, टॉमी चिल्लाया। बाकी गाड़ियां आगे निकल गईं, लेकिन चिंकी रुक गई। उसने रस्सी बांधी और अपने दोस्तों की मदद से टॉमी को बाहर निकाला। टॉमी शर्मिंदा होकर बोला, मैं हमेशा सबको परेशान करता था, फिर भी तुमने मेरी मदद की। चिंकी मुस्कुराई और बोली, अच्छे दोस्त हमेशा मदद करते हैं। उस दिन के बाद टॉमी ने शरारत छोड़ दी और सबका अच्छा दोस्त बन गया। सीख, दया